नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से टेक्निकल अली में आपका स्वागत है। और मैं आपको एक एलजी का फ्लैट टीवी है जिसमें से आपको मेरे पावर सप्लाई तो बन रहा है लेकिन टीवी चालू नहीं हो रहा। तो दोस्तों मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ, देख लीजिए यहाँ पे आपको मेरा वोल्टेज शो कर रहा है 104 वोल्टेज, देख लीजिए दोस्तों। ठीक है, अभी एक यहाँ पे चेक कर रहे थे, दूसरे भी चेक कर रहे थे यहाँ पे। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ भी मेरा वोल्टेज 104 से 5 शो कर रहा है और यहाँ भी कर रहा है, लेकिन मेरा सेट ऑन नहीं हो रहा है। ठीक है, तो इसको दिखाओ जी, दिखा ना, तो यहाँ नजदीक रहा। हाँ, तो यहाँ पे वोल्टेज आ रहा है, वहाँ देखा तो मीटर पे। हाँ, तो वोल्टेज आ रहा है दोस्तों। ये सेट यहाँ इंडिकेटर पर दिखाओ, इंडिकेटर यहाँ दिखाओ, ये इंडिकेटर चला। मैं अगर यहाँ पे ये दबाता हूँ तो यहाँ पे एसटी स्पार्किंग कर रहा है। ठीक है, ये एसटी स्पार्किंग कर रहा है क्योंकि एसटी खराब हो चुका है। तो दोस्तों ये सिंपल है, जो तो फॉल्ट बता दिया गया है। तो और आगे लगूंगा, यहाँ पे से स्पार्किंग दिखा रहा है, तो हमारा ये एसटी खराब है। अब मैं ये एसटी बदलूंगा, हमारा सेट चालू हो जाएगा। ठीक है, तो मैं एसटी बदलने से पहले आपको पॉज कर देता हूँ ताकि उनको टाइम लग जाए थोड़ा। ठीक है, तो मैं पॉज कर रहा हूँ। तो दोस्तों मैं जो है ना, मैं ये EST रिमूव कर दिया हूँ। ठीक है, तो देख लीजिए EST। वैसे तो देखने में ये जला नहीं लग रहा है, देखने में ये जला नहीं लग रहा है, लेकिन फिर भी जो है मैं इसका नंबर देख लीजिए कितना है ये आपको। हाँ, 25N1649 है। ठीक है, हाँ 1649 है। तो ये नंबर का नहीं मिला तो मैं इसकी जगह पे ये 6006N है, वो 6006M, तो मैं ये लगा रहा हूँ। ठीक है, तो मैं आप लगा के दिखाता हूँ दोस्तों। मैं क्या करूँ, मैं पॉज करके ही काम करना पड़ता है क्योंकि निकालने में थोड़ा वक्त लग जाता है, तो वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, तो इसके लिए मैं इसको पॉज कर देता हूँ। ठीक है, तो मैं अब लगा रहा हूँ। पकड़ो जी, दिखाओ, पॉज कर दो। स्क्रीन को मैं देखो साफ कर दिया हूँ, देख रहे हैं, मैं साफ कर, थोड़ा सा वो निकाल रहा हूँ, मैं इसको साफ कर दिया हूँ। और मैं इसमें EST 6006M N लगा हुआ था या 1649, तो उसकी जगह पर मैं M लगा रहा हूँ। ठीक है, तो आप देखिए मैं इसको सेटिंग कर रहा हूँ। तो मैं ये देखिए लगा दिया हूँ। अब मैं इसमें सोल्डिंग मार देता हूँ। ठीक है, तो मैं सोल्डिंग मार रहा हूँ, देखिए मैं सोल्डिंग मार रहा हूँ, नजर आ रहा हुआ। मैं सोल्डिंग मार रहा हूँ इसमें धारा। पॉज कर दे दोस्तों मैंने ये EST का पूरा सोल्डिंग कर दिया हूँ और ये मैं इसे लगा दिया हूँ। देखो इधर देखो, इसका नंबर देख लीजिए, ये 6006M है। ठीक है, ये मैंने बोर्ड में लगा दिया, इधर भी देख लीजिए, इधर भी मैंने सोल्डिंग लगा दिया हूँ, साफ भी देख लीजिए। ठीक है, मैं साफ भी कर दिया हूँ और मेरा थोड़ा सा। ठीक है, अब उसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, इसमें अब लाइन देके चेक करता हूँ कि मेरा ये सप्लाई, मैंने मेरा ये टीवी चालू हुआ कि नहीं। ठीक है, तो मैं अपनी लाइन दे रहा हूँ, डायरेक्ट में लाइन दे देता हूँ, यहाँ से स्विच देता हूँ ये स्विच, और ये मेरा टीवी चालू नहीं हुआ है, लेकिन अब मेरा टीवी चालू हो गया है। और सबसे पहले फिलामेंट देखिए जल रहा है कि नहीं, देखिए फिलामेंट गंदा है, देख लीजिए मेरा फिलामेंट भी जल रहा है ना। तो मेरा सेट अब चालू हो गया। अब मैं क्या करूँगा, तो ये मेरा केबल है, केबल पॉइंट, मैं आपको केबल पॉइंट लगा के देखता हूँ। ये देखिए मेरा वीडियो भी आ जाएगा, अगर वीडियो में हो तो मेरा वीडियो आ जाएगा। ठीक है, देखिए नहीं आया वीडियो, लगता है लाइट कम होगा, तो मैं अपना लाइट बढ़ाता हूँ यहाँ से। ये देखिए हमारा वीडियो चालू। तो दोस्तों अब ये मेरा सेट चालू है और क्वालिटी देख लीजिए ज़बरदस्त है, क्योंकि मैंने वाई का जो लगा था ना वही मैं लगाया हूँ, सेम क्वालिटी। थोड़ा सा और इसको एडजस्ट करना पड़ेगा नीचे वाला पॉइंट को, ये नहीं ठीक है।
मस्त कलर है। तो दोस्तों मैं बहुत दिन के बाद वीडियो बनाया हूँ और चल रहा है, बहुत दिन के बाद मैंने बनाया वीडियो। मुझे वक्त नहीं मिलने के कारण मैं ये टीवी तथा LCD LED में फंसा हुआ था। मैं इसका भी वीडियो बनाऊंगा, लेकिन थोड़ा मेरे पास सामान अवेलेबल नहीं है, इसके लिए मैं वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ। तो दोस्तों ये LG का 16 इंच का फ्लैट टीवी है और ये मेरा टीवी चालू हो गया। मैं अब क्या कहूँ, अगर किसी को मुझे ज़रूरत है, अगर मुझसे जानकारी लेना तो मेरे नंबर पे कांटेक्ट करें। मैं नंबर सब्सक्राइबर में अंदर दे दूँगा। अगर जो नए हैं वो मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तो धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए ही इतना ही काफ़ी।